आज ये डाइगन का एसी लगाने में पूरे 2 घंटे लग गए। इतना पाइप कस्टमर का था, यहाँ से यहाँ तक हमारा पाइप जोड़ा गया 6 फुट और आउटडोर को इस तरह लगाया गया। इंडोर नीचे लगा पड़ा है। नीचे यहाँ से पाइप आ रहा है इसके कमरे से, यहाँ से ऐसे आके यहाँ से कनेक्ट हो गया। आउटडोर चल भी रहा है, इन्वर्टर एसी है डाइकन का। और ये हमारे हेल्पर भाई है, क्या नाम है भैया? उमेश, इसको कोड़ा कहते हैं। नया हेल्पर आया है और हमारा काम ख़त्म है यहाँ से। अब यहाँ से हम वापस जाएंगे घर, पैसे वैसे लेके।